नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल सौरभ इलेक्ट्रिकल्स में। दोस्तों, जैसा कि अभी आपने देखा कि आपका पंखा आवाज़ कर रहा था। अगर आपका पंखा इसी तरीके से आवाज़ कर रहा है तो ये हम पंखे को खोल लेंगे और इस तरीके से यहाँ से ये पेंच हटाकर बिल्कुल अलग कर लेंगे। और चलिए आपका ये पंखा सही करते हैं हम, जिसमें आवाज़ हो रहा है। ये देखिए कंडेंसर का हमने इसका स्टैंड हटा दिया, अलग कर दिया, तार को हम ऐसे करके यहाँ से निकले होते अंदर कर दिए और इसको हम खोल लेते हैं। ये देखिए हमने खोल दिया, ये दो पल्ले में आ जाएगा, ये अलग हो जाता है। अब आप ये देखिए हमारा ये वाला सही है। ये वाली जो ऊपर ये जो वायरिंग लगी यहाँ पर वायरिंग लगी, इसको हम नहीं चेंज करेंगे क्योंकि हमारी ये सही है, उसको हम नहीं छेड़ेंगे। और ये वाली आप वायरिंग देखिए आपकी आवाज़ कर रही है। तो इस वायरिंग में क्या है, इस वायरिंग में आपकी ग्रीस सूख गई है। इसमें जो ग्रीस लगी होती है वो आपकी ग्रीस गई है सूख, तो इसीलिए ये आपका आवाज़ कर रहा है। तो हम इसमें थोड़ी सी ग्रीस डाल देंगे और 2 बूंद थोड़ा सा तेल डाल देंगे आपका, और ये आपकी बिल्कुल नए की तरह, पहले की तरह बिल्कुल पंखा सही हो जाएगा। ये वायरिंग भी बदलने की कोई ज़रूरत नहीं, इसलिए नहीं है वायरिंग बदलने की ज़रूरत क्योंकि हमारा ये पंखा भी नया है, नया पंखा है। अभी हमारा 6 महीना हुआ है, मगर इसकी ग्रीस सूख गई है। तो हम चलिए इसको हम इसमें थोड़ी सी ग्रीस लगा देंगे और थोड़ा सा 2 बूंद तेल डाल देंगे। हमारा ये पंखा बिल्कुल नया की तरह चलने लगेगा। चलिए दोस्तों, इसमें हम ग्रीस लगाते हैं। देखिए इतनी सी हम ग्रीस ले लेंगे और इसके अंदर हम पूरे में भर देंगे, इसके अंदर भर देंगे। और इस स्प्रिंग में भी ये जो आपकी स्प्रिंग लगी है, ये देखिए यहाँ पर भी ये सूखा है, इसको हम पहले किसी चीज़ से पोंछ देंगे। अगर आपके पास रेगमाल हो तो रेगमाल से इसको हम रगड़ देंगे, रेगमाल से इसको हम रगड़ देंगे, इस जगह पर इसको रगड़ देंगे तो आपके ये बिल्कुल सही से ये बैठ जाएगी। और फिर उसके बाद ग्रीस लगा देंगे, इसमें भी हम ग्रीस लगा देते हैं। और आपको भी पंखा को बंद करके आपका स्टैंड लगा कर, कैपेसिटर लगा कर, आपके इसमें 3 तार निकले हैं, तीनों तारों का कनेक्शन करके आपको पंखा बाकायदे अच्छे से हम चला कर दिखाएंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए दोस्तों, इसमें हम ग्रीस लगा देते हैं। चलिए दोस्तों, देखिए इसमें हमने ये थोड़ी सी ग्रीस और तेल लगा लिया है, थोड़ा सा तेल डाल दिया इसमें अच्छा वाला, और इसमें ये देखिए हमने अच्छे से मिलाकर छोड़ दिया है। अब ये हमारा आवाज़ नहीं कर रहा है। अब हम क्या करेंगे, दोनों में हमने थोड़ा थोड़ा तेल डाल दिया, इसमें भी तेल डाल दिया और इसमें भी यहाँ पर तेल लगा दिया, और इसमें थोड़ी सी अच्छी वाली ग्रीस लगा दी, थोड़ी सी ग्रीस थोड़ी सी लगाएंगे और तेल अच्छे से डाल देंगे। अब हम इसको इस तरीके से पकड़ के और छेद से, ये वाले छेद में, ये वाला छेद सामने वाले इसमें लगाकर अच्छे से आराम से इसको हम कस लेंगे। आप ये देखिए इसको हमने कस लिया। अब हम इसको इसमें लगा लेंगे पेंच, इसमें पेंच लगाएंगे। और ये पंखा आपको बिल्कुल हम चालू करके अभी दिखाते हैं, बस वीडियो में आप बने रहें, वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों, आप अपने हाथ से ही अपना पंखा रिपेयर कर लेंगे अपने घर पर ही, 1 रुपया आपको खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए दोस्तों, देखिए ये हमने अच्छे से कस लिया बराबर सभी पेचों को। इसको आराम से कसेंगे, ऐसे घुमा कर देख लेंगे, इसको कसेंगे, फिर थोड़ा सा घुमा लेंगे, फिर इसको कसेंगे, बोल्ट को हम थोड़ा सा घुमा लेंगे। इस तरीके से ये फैन कसा जाता है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए कंडेंसर का, ये देखिए इसमें छेद है, यहाँ पर हम इसके स्टैंड में ये हम लगा लेते हैं और इसको भी हम कस लेते हैं। और इसमें अब हम क्या करेंगे, ये आपका 3 तार वाला पंखा है तो इसमें ये देखिए हम कंडेंसर लगा लेंगे ऐसे करके। अब आप ये देखिए 3 तार इसके अंदर से आए हुए हैं, लाल पीला काला, और 2 तार आपके ये कंडेंसर के हैं। तो अब हम इसमें कनेक्शन कैसे करेंगे कि इसमें आप ये देखिए, ये इसमें 1 2 3 खांचे होते हैं। तो ये आप लाल वाले को सबसे नीचे डाल देंगे अकेले। ये देखिए लाल वाले तार को हमने सबसे नीचे लगा दिया अकेले। अब हम क्या करेंगे, ये पीला वाला तार जो हमारा बचा, पीला बचा और ये हमारे काले बचे, तो इन दोनों तारों में इसके हमने ये दोनों तार लगा लेंगे ऐसे करके, ये वाले को ऐसे ऐसे। ये कंडेंसर के दोनों तार हम इस तार को पीले वाले में लगा लें या इस तार को हम पीले वाले में लगा लें। कहने का मतलब ये कंडेंसर के जो 2 तार हैं तो किसी का भी हम तार इन दोनों के हम इसमें लगा सकते हैं, पीले में और काले में। ये देखिए हमने अलग अलग लगा लिया। ये हमने जो पीले में ये तार लगाया इसको हम इसमें भी लगा सकते थे, तो इसमें कोई ज़रूरी नहीं कि आप चाहे जौन सा लगा लें। ये देखिए अब इसमें ध्यान दें आप, अब इसमें जो है ये 3 है तो बीच वाले में हम पीले वाले को रखेंगे। ये देखिए बीच वाले में हमने पीले वाले को लगा दिया और ऊपर वाले में हम इसको लगा देंगे। ये देखिए लगा दिया और हम अब इसको हम कस देते हैं अच्छे से। ये देखिए हमने पेंच कस दिए
सभी। अब हम इसमें ये करेंगे, जिससे हम इस पंखे को चालू करेंगे। ये देखिए 2 तार लिए हमने, इन दोनों तारों को हम ऐसे करके एक एक में लगा देंगे। अब ये देखिए एक हम इसमें लगा देंगे और एक हम ऊपर वाले में लगा देंगे। ये देखिए, तो पीला वाला हमने ऊपर लगाया है। ये जो पंखे को जिससे हम चालू करेंगे, 2 तार जिससे हम सप्लाई देंगे पंखे में, तो वो 2 तार हैं ये। तो पीला वाला हमने ऊपर लगाया है। ज़रूरी नहीं कि ये सप्लाई वाले तार ये पीले वाले को ही हम ऊपर लगाएं, ये पीले वाले को हम नीचे भी लगा सकते थे और ये काले वाले को ऊपर भी लगा सकते थे। सप्लाई वाले तारों में कोई वो नहीं है कि आप ये ऊपर लगाएं कि नीचे लगाएं। अब ये हमारा पंखा बिल्कुल तैयार हो गया। अब हम आपको चलाकर दिखाते हैं कि हमारा ये पंखा आवाज़ तो नहीं कर रहा है। ये देखिए, हम इस तरीके से पंखे को उठा लेंगे इस तरीके से और हम तार को लगाते हैं अब, और पंखा आपको चलाकर दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए आप, कितनी तेज़ पंखा आपका चल रहा है, बिल्कुल आपका आवाज़ नहीं कर रहा दोस्तों। तो आप पंखे में आवाज़ अगर आपके कर रहा है तो आप इसी तरीके से उसको सही कर सकते हैं, पंखे को लगा सकते हैं। और पंखे में आप ये भी जान गए होंगे कि कंडेंसर का तार कौन कहाँ कैसे लगाया जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, अगर वीडियो आपको जानकारी फुल लगी हो, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप वीडियो को देखते रहें और लाइट से संबंधित जानकारी को सीखते रहें।